हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल आयुर्वेदिक औषधि। आज मेरी दवाई का टॉपिक है नजला जुखाम, जिसमें हल्की हल्की ठंड फील होती है, नाक और आंख से पानी बहता है, गले में दुखन होती है और नाक बीच बीच में ब्लॉक हो जाती है। इसके लिए आपको चाहिए पिंड खजूर 4, काली मिर्च 4 और बड़ी इलायची 1। इन सभी चीजों को 250 ग्राम दूध में डालकर अच्छे से उबालें। दूध उबलने के बाद ठंडा होने दें। गुनगुना रहने पर पिंड खजूर, काली मिर्च और बड़ी इलायची को अच्छे से चबा चबा कर खा लें और ऊपर से दूध पी लें। 5 दिन तक यह प्रयोग करने से नजला जुखाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।